हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, थंडा काश आजिकल प्राय समस्त को होता है। साधारणतः ऋतु परिवर्तन होगा कारण किंबा भूल जीवनशैली कारण आपन को थंडा काश आ कफ भली समस्या भोगवा को पड़ी था। यह आम वायरल इन्फेक्शन वायरल फेवर कही था। किंतु आजिर समय रे अनेक लोकों को यही साधारण थंडा काश किंबा कफ भली समस्या होउछि, तो से माने भाबी नियंते जे यह कोरोनार लक्षण बे। आज मु आपनक पई एमिति एक घरोई उपचार नेकी आसीछि जहा द्वारा आपण निज थंडा काश आ कफ भली समस्या को सबुदिन पई दूर करि परिबे। केवल 2 दिन यार सेवन करी देखंतु फ्रेंड्स, आपन को फरक देखा जिवो। यह गोटे चमत्कारी घरोई उपचार अटे। आज मु आपनक पई एमिति एक घरोई उपचार नेकी आसीछि जहा द्वारा आपण निज थंडा काश आ कफ भली समस्या को सबुदिन पई दूर करि परिबे। केवल 2 दिन यार सेवन करी देखंतु फ्रेंड्स, आपन को फरक देखा जिवो। यह गोटे चमत्कारी घरोई उपचार अटे। बहुत पुराना कालरू आम पूर्व पुरुष माने एभली समस्या को दूर करिबा पई एही काढ़ार सेवन करुथिले एवं एही काढ़ा को बनैबा पई जेउ भी सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा आपन को निज रोसई घरे ही मिल जिवो। तेबे चलंतु फ्रेंड्स, देखिनेबा आपनक थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई आपन को एही काढ़ा को किभली बनैबा को पड़िबो एवं एहार सेवन आपन किपरि करिवे। सेतिपाई फ्रेंड्स, वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करि नियंतु। तो एबे चलंतु काढ़ा बनैबा प्रस्तुत करिबा। तो फ्रेंड्स, यही ड्रिंक पई आपण प्रथमे गोटे पैन को गैस रे बसंतु, तापरे सेतरे गोटे ग्लास पानी ऐड करंतु। यही काढ़ा को प्रस्तुत करिबा पई प्रथम सामग्री आपण को दरकार पड़िबो फ्रेंड्स जीरा। जीरा आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई एक प्राकृतिक घरोई उपचार अटे। जीरार प्रयोग अनेक प्रकार रोग को आम शरीर दूर करि थाए। आपण माने जानिथिबे जे डाइजेशन को ठीक रखिबा पई आमे जीरार प्रयोग करि थाउ, किंतु यह थंडा काश एवं कफ भली समस्या को मध्य दूर करि थाए। आज रही घरोई उपचार को बनैबा पई आपण 1 चम्मच जीरार प्रयोग करंतु। द्वितीय सामग्री फ्रेंड्स, आपण को दरकार पड़िबो अदा। अदा आम शरीर पई अधिक लाभदायक होई थाए, एहा त आपण माने जानि छंती। फ्रेंड्स, अदा आपणकर काश कफ एवं ठंडा भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। 2 इंच लंबार एमिति गोटे छोट अदा नियंतु। तापरे फ्रेंड्स, अदा को एही प्रकार रे मु ग्रेट करि नेली। या को हम एथरे ऐड करि नेबा। फ्रेंड्स, आपण एही प्रकार रे ग्रेट करि परिबे, नहले छोट छोट पीस रे काटि कि मध्य ऐड करि परिबे, नहले छेचि कि मध्य ऐड करि परिबे। फ्रेंड्स, अदा रे अनेक प्रकार पोषक तत्व मिली थाए एवं यह एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज रे भरपूर होई थाए, जहां आपन को वायरल इन्फेक्शन भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक हेल्प करि थाए। यह आपनकर थंडा एवं काश को दूर करिबा सहित आपनकर छाती रे जमा होइथिबा कफ को मध्य बाहर करि थाए। सेति पई आपण एही उपचार रे अदार प्रयोग निहाती करंतु। तृतीय सामग्री फ्रेंड्स, आपन को दरकार पड़िबो तुलसी पत्र। तुलसी पत्र रे एमिति अनेक प्रकार पोषक तत्व एवं विटामिन भरी रही थाए, जहां आपनक शरीर अनेक प्रकार रोग को दूर करि थाए। आज रही रेमेडी पई आपण तुलसी पत्र प्रयोग निश्चय करंतु। फ्रेंड्स, तुलसी पत्र रे एंटीबायोटिक एवं एंटी फंगल प्रॉपर्टीज रही थाए, जहां आपनकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा सहित आपनक शरीर अनेक प्रकार रोग को दूर करि थाए। फ्रेंड्स, एबे ही पानी को भल भाबरे फुटांतु। एहा को सेते पर्यंत फुटेबे जेते पर्यंत आपनकर गोटे ग्लास पानी अध ग्लास न होई जाईछि। फ्रेंड्स, एही काढ़ा आपणक शरीर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करि थाए एवं आपणकर इम्यूनिटी को मध्य स्ट्रांग करि थाए। आजिर समय रे समस्तंकर इम्यूनिटी ठीक रहिबा निहाती आवश्यक। इम्यूनिटी जदि आपणकर ठीक रहिबो तेबे आपण अनेक प्रकार संक्रमण रो बंचिकी रहिबे। फ्रेंड्स, आज रही घरोई उपचार एही काढ़ार जदि आपण प्रयोग करिवे,
जदि आपको ठंडा एवं ज्वर होता है तेबे यह केवल 2 दिन सेवन करने द्वारा आपणकर से समस्त समस्या सबुदिन दूर हो आपणकर लंग्स को पूरा डिटॉक्स करदेव आपणकर लंग्स रे जो कफ बसिकी थाए ताहाकू यह बाहर करदेव आउ आपणकर लंग्स को क्लीन करदेव एवं आपणकर थ्रोट इन्फेक्शन भली समस्या को मध्य यह दूर करिवो। तो फ्रेंड्स यही काढ़ा को 5 ରୁ 7 मिनट फुटेबा परे गैस को ऑफ कर देबे तापर यहा को छाणी नेबे। एबे फ्रेंड्स हम यहा को छाणी नेबा। तो फ्रेंड्स सबु सामग्री रो पोषक तत्व हे पानी को आसी जाइछि। एबे फ्रेंड्स आमे लास्ट रे आ गोटे सामग्री एथरे ऐड करिबा ताहा हैला महू बा हनी। तो गोटे चम्मच महू के एथरे ऐड करि दियंतु आ यहा को भल भाबे मिसै नियंतु। फ्रेंड्स पानी अधिक गरम थिबो सेथरे महू जमा भी ऐड करिवेनी। पानी जेते बेले उषुम टिके हे जिवो सेते बेले आपण महू को मिसै एहार सेवन करिवे। तो फ्रेंड्स हमर ठंडा काश कफ को दूर करिबा पई चमत्कारी काढ़ा प्रस्तुत होई जाइछि। एबे फ्रेंड्स जानि नियंतु एहार सेवन आपण किपरि करिवे। बंधुगण आपण एहाकू दिन रे 2 थर सेवन करंतु आपण चाहिले याकू दिन रे 3 थर मध्ये सेवन करि परिबे। जदि आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या रही अछि तेबे एहार सेवन केवल 2 दिन करिके देखंतु फ्रेंड्स देखिबे आपणक ठंडा काश एवं कफ भली समस्या सब दिन पय दूर होई जिवो एवं आपणक छाती रे बा आपणक लंग्स रे जेउ कफ जमा होई रहिथिला ताहा क्लियर हेइ जिवो। एहाको फ्रेंड्स निहाती थरे ट्राई करिके देखंतु। तेबे फ्रेंड्स आजिर वीडियोटी आपको केमिति लागिला कमेंट करके निश्चय जनइबे। जदि वीडियोटी पसंद आसी थाए ताहले वीडियो को गोटे लाइक करी निज संग साथी रे शेयर करि नेबे। आ एही बडी हेल्थ टिप्स ऊपर वीडियो देखिबा पई हम चैनल को सब्सक्राइब करि नेबे।